रैक्स, तू तो खुद काला हुआ है। मैरो, बेला, रैक्स आओ, आओ बच्चा आओ, तुम आओ, तुम तो बोलता मेरे जैसा ही है। सब मेरे बेला को मना करो तो। ओए कुकुर मंडली, रैक्स क्या हो गया? तो सोच रहा बेचारा हम लोग के जैसा हो पाया, वो कम ढीठ नहीं है। चाय लो, चाय कौन कौन पिएगा? चलो। ये लोग को भगाना पड़ा।